हेलो गाइस, आज का वीडियो है। देख रहे हो कि आप यहाँ पे जो चाइन में साउंड आ रहा है किट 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 किट, इसका प्रॉब्लम है। ये जो सामने की स्पॉकेट है उसका बैलेंस आउट हो चुका है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो कैमरा फोकस नहीं कर पा रहे, देखिए अभी चाइन आउट मार रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए तो मैंने ये ख़रीदा छोटा चाइन स्पॉकेट आउटपुट, ठीक है। तो ये डालने से क्या होगा कि इसका चाइन का साउंड बंद हो जाएगा। आप देख सकते हो, यहाँ दिखाता हूँ, ठीक है। ये मेरे भाई काटेंगे अभी। तो ये डालने से क्या होगा कि चाइन का साउंड कम हो जाएगा और आपको परफॉर्मेंस और बाइक का माइलेज भी बढ़ जाएगा, तो चाइन का साउंड नहीं आएगा उतना, ठीक है। तो गाइस ये आपके 2000 रुपये बचा सकता है इस पॉकेट के। तो अभी हम खोलेंगे, इसको डालेंगे, ठीक है। तो अभी हम इसको खोल रहे हैं, ठीक है। तो आप देख, ये कितने नंबर का बिट है? 8 नंबर का बिट है, ठीक है। इसको खोल लेंगे और यहाँ पे 3 ही स्क्रू होते हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है बहुत लोगों को। तो ये अगर आपको स्मॉल सोल्यूशन है, ये अगर सामने का आउटपुट पॉकेट चेंज करेंगे तो अच्छा रहता है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो कितना गंदा हो गया है और कैसे भिंड भी हो गया है, थोड़ा बहुत देख सकते हो आप, ठीक। थोड़ा दांत वगैरह भिंड हो गया, इसीलिए ये आउट मार रहा है। अभी इसको क्लीन करेंगे, उसके बाद नया डालेंगे, ठीक है। आप देख सकते हो कि जितना पावर आता है, टॉर्क आता है, इसी में आता है, ठीक है। तो ये पूरा जा चुका है, इसीलिए आपका बाइक का जो साउंड होता है चैन का टिक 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 ऐसे करता है, इससे बहुत परेशानी होती है। तो बस इस छोटा सा सोल्यूशन है, इसको चेंज कर देना है। अब जैसे नया देख सकते हो कि नया कितना अच्छा है और ये पुराना कैसे हो चुका है, देख रहे हो आप। ये नया वाला है, ठीक है। तो अभी इसको हम डालेंगे। तो गाइस अभी थोड़ा ग्रीस लगा दिया है, उसके बाद ये नया वाला हम लोग फिट करेंगे अभी, ठीक है। तो उसको अच्छे से क्लीन भी कर लिया है अभी। तो इसके बाद देखना, फिट करने के बाद तो साउंड कम हो जाएगा और साउंड ही नहीं आएगा। तो मैं फिर अभी उसको बराबर बिठाना है, ठीक। तो गाइस मैंने नया व्हील फिट कर लिया है, उसके बाद भी थोड़ा साउंड आ रहा है, फिर भी ये सेट होने के बाद ये साउंड रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि अभी चाइन सेट नहीं किया गया है। तो इसको प्रॉपर, तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो पूरा चाइन का साउंड रिड्यूस हो चुका है, ठीक है। एकदम चाइन का साउंड अभी नहीं आ रहा है। तो मैं थोड़ा चलाने के बाद ये डाल रहा हूँ। ये थोड़ा इंजन का साउंड आ रहा है, थोड़ा किट किट किट, वो कुछ नहीं है। तो चाइन का साउंड तो बिल्कुल रिड्यूस हो चुका है, ठीक है।